मित्रों, आज मैं अपने हजारीबाग की धरती से जुड़े हुए एक वैसे लोकगीत को लेकर आया हूँ जो हमको लगता है संपूर्ण लोक साहित्य की दुनिया में इकलौती रचना है। किसी लोकगीतकार ने अकाल गीत की रचना की होगी आज हजारों हजार साल से। अकाल दुकाल असह्य पीड़ा की स्थिति होती है। ये अकाल हमको लगता है कई वर्षों बाद झारखंड ही नहीं संपूर्ण देश के लोग देख रहे हैं। जब फसलों की उम्मीद किसान खो रहा है, अपने घर में जो दाने थे वो बीहन के दाने बनकर खेतों में तो चले गए, मगर उनके खलिहान में लौटने की कोई उम्मीद नहीं है। अनावृष्टि या सुखाड़ की स्थिति है। जिन खेतों में अभी धान की फसलों को लहलहाना चाहिए था, वहाँ खेत में बिचड़े सूख रहे हैं। किसान के घर के वो दाने जो और अधिक अन्न लाने के लिए गए थे, खुद भी लौटने की स्थिति में नहीं हैं। ये अकाल पर झारखंड के हजारीबाग की स्थानीय भाषा खोरठा में, जो इन दिनों जेपीएससी की बड़ी लोकप्रिय भाषा है, उस खोरठा में एक अकाल गीत में खोजा हूँ, जो अकाल गीत मुझको लगता है शायद ही किसी लोक भाषा में हो। चलिए मैं खोरठा के उस लोकगीत से आपको वाकिफ कराता हूँ। यह अकाल गीत कोशिश करता हूँ मैं सस्वर सुनाऊँ। कि ऐसों के साल बहल, कि ऐसों के साल बहल, चुप किए काल गो। ऐसों के साल बहल, चुप किए काल गो, चुप किए काल गो, चुप किए काल गो। ऐसा अकाल जब आदमी चुप चुप सिर्फ उसको बर्दाश्त कर सकता है, उस पीड़ा को व्यक्त नहीं कर सकता, ऐसा दर्द। कि ऐसों के साल बहल, कि ऐसों के साल बहल, चुप किए काल गो, चुप किए काल गो, चुप किए काल गो। ऐसों के साल बहल, ऐसों के साल बहल, चुप किए काल गो, चुप किए काल गो। कि मड़ुआ चरी बेर गेल, कि मड़ुआ चरी बेर गेल, गोंदली जरी बेर गेल। कि मड़ुआ चरी बेर गेल, गोंदली जरी बेर गेल। और धनवा, अरे धनवा, अरे धनवा, दई बाहर ले लगो साजनो। ऐसों के साल बहल, चुप किए काल गो। ऐसों के साल बहल, चुप किए काल गो। ऐसों के साल बहल, चुप किए काल गो। मड़ुआ जल गया है, गोंदली चर गया है, मड़ुआ जल गया है, और धान को दैवा हर लिया है। ईश्वर ने छीन लिया है निवाले को किसान से। कि मड़ुआ चर बेर गेल, गोंदली जर बेर गेल। अरे धनवा, अरे धनवा, दैवा हर ले लगो साजनो। ऐसों के साल बहल, चुप किए काल गो, चुप किए काल गो, चुप किए काल गो, चुप किए काल गो। अब थोड़ा आगे बढ़ता है गीत। जो बड़े लोग हैं उनके घर क्या स्थिति है, तो फिर छोटों का क्या होगा। कि जेकरा घर कोठी में धान, जो बड़े बड़े लोग हैं जिनके घर कोठी में धान हुआ करते थे, कि जेकरा घर कोठी में धान, सेकरो मनसूबा प्राण। कि जेकरा घर कोठी में धान, सेकरो मनसूबा प्राण। और गरीब दुखी भैले हलिकान गो साज दो। ऐसों के साल बहल, चुप किए काल गो। ऐसों के साल बहल, चुप किए काल गो। ऐसों के साल बहल, चुप किए काल गो। कि मड़ुआ चर बेर गेल, गोंदली जर बेर गेल। अरे धनवा, दई बाहर ले लगो साजनो।
ऐसों के साल बहल चुप किए काल गो, चुप किए काल गो, चुप किए काल गो, चुप किए काल गो, चुप किए काल गो। मित्रों, ये गीत तो छोटा है मगर अपने छोटे से कलेवर में एक बड़ा सा दर्द समेटकर आपके बीच आया है। हम लाख करोड़ कमाने वालों की बात नहीं करते हैं, हम उनकी बात कर रहे हैं जो कल की चिंता नहीं करते हैं। किसी कवि ने लिखा है कि आज तो उमंगों में डूबा है सारा गांव रे, कल के अभावों के दूर अभी पाँव रे। हम उन गाँवों की बात कर रहे हैं जहाँ लोग आज में जीना जानते हैं। आज उनके घर अगर खाने के निवाले हों तो हंसते हैं, खेलते हैं, कर्मा मनाते हैं, सोहर गाते हैं। मगर उन गाँवों में भी जब धान नहीं होता है, झारखंड, बंगाल, बिहार, उड़ीसा, छत्तीसगढ़ के लोग, मध्य प्रदेश के लोग जिनका मुख्य निवाला चावल है, वह चावल जब नहीं होने की संभावना होती है तो वही चुपकी अकाल की स्थिति है। चुपकी अकाल अर्थात एक वैसा दर्द जिसको हम भोग तो रहे हैं मगर व्यक्त नहीं कर सकते। मुझको लगता है यह अकाल गीत खोरठा भाषा में गांव में प्रचलित एक वैसा अकाल गीत है जो मैं आज आपको सौंप रहा हूं। विश्वास है आप इसे सुनेंगे, इसको सब्सक्राइब भी करेंगे, मित्रों के बीच शेयर करेंगे और इस अकाल गीत में जो व्यक्त भाव हैं उसके अनुसार अपने जीवन का यापन करेंगे। इस वर्ष अपने थाली से कोई जूठन नहीं छोड़ेंगे आप। एक संकल्प ले कि इस वर्ष अनाज की कमी होगी, किसानों के खेत में फसल नहीं हो रहे हैं तो हम अपनी थाली में कोई जूठन नहीं छोड़ें। इस एक संदेश के साथ मैं यह लोकगीत आपको समर्पित करता हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद।